वालेकुम दोस्तों मैं हूं डीजी फूड किचन से और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आई हूं घर पर खोया बनाने का बहुत ही आसान तरीका जिससे आप हलवा बर्फ़ी या कोई भी मिठाई बना सकते हैं तो चलें बगैर टाइम ज़ाया किए शुरू करते हैं आज की ज़बरदस्ती रेसिपी बिसमिल्लर रहीम दोस्तों खोया बनाने के लिए हमें चाहिए पाँच लीटर दूध एक कढ़ाई एक कफ गिर गार्निश के लिए बादाम और काजू, बस इतनी सी चीजें और हम बना लेंगे खालिश देसी खोया दोस्तों सबसे पहले हम पांच लीटर दूध कढ़ाई में डाल लेंगे याद रखें कढ़ाई का पैंदा मोटा होना चाहिए ताकि दूध जले नहीं दोस्तों खोया बनाने के लिए सबसे पहले ये बहुत ज़रूरी है कि दूध बिल्कुल फ्रेश और फुल फैट हो दूध जितना फ्रेश होगा खोया उतना ही अच्छा और दानेदार बनेगा अब दूध को कढ़ाई में डालकर दरमियानी से तेज़ आंच पर रखें और कफगीर से मुसलसल हिलाती रहें दूध को छोड़ना नहीं है क्योंकि हिलाने से दूध अच्छी तरह मेल्ट होता रहता है और नीचे लगता भी नहीं जब दूध आहिस्ता आहिस्ता गाढ़ा होने लगे तो आँच हल्की कर दें लेकिन कफगीर हिलाती रहे इसी तरह पकाते रहें तो दूध बिल्कुल अच्छी तरह मेल्ट होकर खालिश खोया बन जाता है अब हम दूध को तेज आंच पर पकाएंगे और मुसलसल कफगीर से हिलाते रहेंगे दूध को छोड़ना नहीं है वरना नीचे लग सकता है पहले हम सोलर चूल्हे पर खोया बना रहे थे लेकिन अचानक सोलर बंद हो गया तो हमने सोचा काम तो रुकेगा नहीं अब हमने कढ़ाई ली और उसको आम चूल्हे पर रख दिया कढ़ाई में दूध डालकर दरमियानी आंच पर पकाना शुरू कर दिया है दोस्तों देखें दूध अब आहिस्ता आहिस्ता गाढ़ा होना शुरू हो गया है अब इस स्टेज पर हम आज थोड़ी सी कम कर देंगे और मुसलसल हिलाते रहेंगे अब दूध बिल्कुल मलाई की तरह हो गया है और किनारों से भी लगने लगा है कढ़ाई के साइड्स को कफ़गीर से अच्छी तरह साफ करते जाएं ताकि सारा दूध इकट्ठा होता रहे दोस्तों हमारा खोया अब बिल्कुल तैयार हो चुका है याद रखें खोया ठंडा होने के बाद थोड़ा सा सख्त हो जाता है इसलिए ज्यादा ना पकाएं। अब हम चूल्हा बंद कर देंगे और खोया को किसी बर्तन में निकाल लेंगे ऊपर से हम बादाम और काजू से हल्की सी गार्निश कर देंगे ये खोया आप गाजर के हलवे बर्फी या किसी भी मिठाई में इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों अगर आज की ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें अपना और अपने वाले का बहुत ख्याल रखें अल्लाह हाफिज